सब्सक्राइब कीजिए माइटेक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए टेक्नोलॉजी की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम JBL T210 ईयरफोन की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इसके स्पेसिफिकेशन बारे में। JBL प्योर बास साउंड है, 1 बटन रिमोट विथ माइक्रोफोन के साथ आता है। टैंगर फ्री फ्लैट केबल है इसका। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्ड 20 हर्ट्ज टू 20 किलो हर्ट्ज के साथ यहाँ पे आता है। डायनामिक ड्राइवर 8.7 mm का है, 3.5 mm का नॉर्मली इसका प्लग है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको अनबॉक्स करते हैं। इसका बॉक्स बहुत ही पैक आता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके साथ आपको एक्सेसरीज में केस कवर, ये हेडफोन रखने के लिए पाउच आता है छोटा सा। यहाँ पे आप मैनुअल देख सकते हैं इसका। JBL का पूरा मैनुअल आता है। देख सकते हैं कि पूरा JBL का मैनुअल आता है। ईयर कॉर्ड्स आते हैं यहाँ पे अलग अलग कलर के। आप इसको छोटे बड़े करके लगा सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको आप यहाँ पे हेडफोन देख सकते हैं। यहाँ पे आपको JBL का ये लोगो दिखाई देता है। यहाँ पे लोगो दिखाई देता है, यहाँ पे JBL नाम है। और जो इसका ये केबल है वो ट्रैंगल फ्लेक्सिबल केबल है यहाँ पे। तो चलो अब हम इसको फ़ोन के साथ कनेक्ट करके या देखते हैं। यहाँ पे आप सुन सकते हैं इसका वॉइस थोड़ा थोड़ा बाहर सुनाई दे रहा है। वॉइस क्वालिटी बहुत ही अच्छी है और इसकी प्राइस है 1000। अगर आपको ये लेने हैं तो आप अमेज़ॉन से या फ्लिपकार्ट से इसको बाय कर सकते हैं। और आपको 1000 के अंदर चाहिए तो यही बहुत ही अच्छे, हमने कंपेयर करके देखे सब पे, ये बहुत ही अच्छे हेडफोन है। आप ये ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। और इसके साथ केस भी बहुत ही अच्छी आती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू दोस्तों।